गाइस मैं हूँ बटू भैरव जी के वार्षिक श्रृंगार में। अच्छा, ये देख सकते हैं आप अंदर का बाबा का ये बर्फ से और हरियाली से श्रृंगार हुआ है। देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी अच्छा लग रहा है, सुंदर लग रहा है। ये देख सकते हैं बाबा के शिवलिंग को, काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए मैं चलता हूँ आपको अंदर दर्शन कराने बाबा का। ये देखिए बाबा को।